अमूमन ऐसा होता है कि जब हम कोई पुरानी किताब उठाते हैं और उसे खोलते हैं तो अक्सर हमें उसमें एक दबी हुई मोहब्बत मिलती है। वो दबी हुई मोहब्बत जिसे गुले सुर्ख कहा गया है, गुलाब का फूल जो कि प्रेम की निशानी है, मोहब्बत का प्रतीक है, इसकी अपनी एक दास्तां है, अपनी एक कहानी है। उस कहानी को आज मैं बयां करने जा रहा हूँ आप सबके सामने, इस कहानी को पेश कर रहा हूँ, आप सबकी तवज्जो चाहूँगा। तो एक रोज़ किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, एक रोज़ किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, तन्हा सा पर हंसता हुआ। एक रोज़ किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, तन्हा सा पर हंसता हुआ, फना हो गया मोहब्बत में। एक रोज़ किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, तन्हा सा पर हंसता हुआ, फना हो गया मोहब्बत में। लोग कहते हैं मुरझाया है, जख्म बड़े ही गहरे हैं। उस फूल को देखकर लोग कहते हैं मुरझाया है, जख्म बड़े ही गहरे हैं, लेकिन ध्यान से देखो तो सूफी हुआ है, इश्क की खुशबू बिखेरे हैं। लोग कहते हैं मुरझाया है, लोग कहते हैं मुरझाया है, जख्म बड़े ही गहरे हैं, लेकिन ध्यान से देखो तो सूफी हुआ है, इश्क की खुशबू बिखेरे है। अरे जख्मों से जिसके खुशबू आए, ऐसा कहते हैं कि जो सूफी व्यक्ति होता है उसमें से खुशबू आती है, उसकी सांसों में खुशबू होती है, कि जख्मों से जिसके खुशबू आए, जख्मों से जिसके खुशबू आए, सोचो वो मरा होगा कैसी राहत में। एक रोज किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, जख्मों से जिसके खुशबू आए, सोचो वो मरा था कैसी राहत में, एक रोज किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में। न जाने कितनी पीड़ाएं सही, न जाने कितनी पीड़ाएं सही, दर्द का भी कोई पार नहीं, न जाने कितनी पीड़ाएं सही। अब वो दब के रहा है किताब के बीच में, तो उसी पर है कि न जाने कितनी पीड़ाएं सही, दर्द का भी कोई पार नहीं, ये इश्क शायद एक तरफा था जिसमें कोई व्यापार नहीं। मेरा ऐसा मानना है कि जो वन साइडेड जो लव होता है वो प्योरेस्ट फॉर्म ऑफ लव होती है, क्योंकि इसमें जो है प्रेम का झरना जो है एक ही जानिब को बहता है। तो इसी पर है कि न जाने कितनी पीड़ाएं सही, दर्द का भी कोई पार नहीं, ये इश्क शायद एक तरफा था जिसमें कोई व्यापार नहीं। अरे क्या कमाल बंदगी है उसकी, क्या कमाल बंदगी है उसकी, माशूक है जिसकी इबादत में, एक रोज़ किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में। क्या कमाल बंदगी है उसकी, माशूक है जिसकी इबादत में, एक रोज किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में। दर्द जब हद से गुजरा एक रोज, दर्द जब हद से गुजरा एक रोज, तो दर्द में ही दवा मिली। गालिब का एक शेर है कि इशरत खतरा है दरिया में फना हो जाना, दर्द का हद से गुजरना है दवा हो जाना। गालिब का ये शेर है और रूमी ने इसको अपने अंदाज में कहा है, हजरत जलालुद्दीन रूमी ने इसको कहा है कि द क्योर फॉर पेन इज इन द पेन, तो दर्द में ही उसकी दवा है। तो उसको मैंने अपनी शैली में पेश किया है कि दर्द जब हद से गुजरा एक रोज तो दर्द में ही दवा मिली, दर्द जब हद से गुजरा एक रोज तो दर्द में ही दवा मिली, घुटन हुई दो पन्नों के बीच तो शायरी की हवा मिली। तो ये आपको फूल से और मुझसे रिलेट करके चलना है, मैं फूल को अपनी हालत में बता रहा हूं कि दर्द जब हद से गुजरा एक रोज तो दर्द में ही दवा मिली, घुटन हुई दो पन्नों के बीच तो शायरी की हवा मिली। कांटे हो बदन पे भले लेकिन उम्र गुजरी है सआदत में, एक रोज किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में। जिन हाथों ने कुचला इसको वो हाथ भी खुशबू से महक उठे, एक बहुत फेमस कोट है आप सबने सुना होगा, जिसमें कहा गया है कि एक सूफी संत से पूछा जाता है कि व्हाट इज फॉरगिवनेस, तो सूफी संत का जवाब होता है कि फॉरगिवनेस इज द फ्रेग्रेंस अ फ्लावर गिव्स व्हेन इट इज क्रश्ड। तो उसी पे है कि जिन हाथों ने कुचला इसको वो हाथ भी खुशबू से महक उठे, जिन हाथों ने कुचला इसको वो हाथ भी खुशबू से महक उठे, क्या है कोई इस दुनिया में कहीं जो यूं मुरझा कर भी चमक उठे। कि जिन हाथों ने कुचला इसको वो हाथ भी खुशबू से महक उठे, क्या है कोई इस दुनिया में कहीं जो यूं मुरझा कर भी चमक उठे, सदियों से ये पाक मोहब्बत दफन होती है इसी रिवायत में, एक रोज किताब से फूल मिला बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत। अब आखिर में इस फूल की मनोस्थिति क्या है, कि लेकिन इस फूल को कोई मलाल नहीं है, अगर आप गौर से उस फूल को अगर किताब से निकालें और उसको देखें तो आपको कोई मलाल नजर नहीं आएगा, कि इस फूल को कोई मलाल नहीं है, लेकिन इस फूल को कोई मलाल नहीं है, जीवन इश्क पर लुटाया है। ठीक है,
इस फूल को कोई मलाल नहीं है, जीवन इश्क पर लुटाया है। इस फूल को कोई मलाल नहीं है, जीवन इश्क पर लुटाया है। अगली पंक्तियों पे गौर फरमाइएगा कि इस फूल को कोई मलाल नहीं, जीवन इश्क पर लुटाया है। क्या हस्ती है उस आशिक की जिसने कांटों को इश्क सिखाया है। इस फूल को कोई मलाल नहीं है, जीवन इश्क पर लुटाया है। क्या हस्ती है उस आशिक की जिसने कांटों को इश्क सिखाया है। अरे गम भला क्या होगा उसको, गम भला क्या होगा उसको, कुर्बान हुआ है जो चाहत में, एक रोज किताब से फूल मिला। बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में। गम भला क्या होगा उसको, कुर्बान हुआ है जो चाहत में, एक रोज किताब से फूल मिला। बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में। हंसता हुआ तन्हा सा पर हंसता हुआ, तन्हा सा पर हंसता हुआ, फना हो गया मोहब्बत में, एक रोज किताब से फूल मिला। बिल्कुल मुझ जैसी ही हालत में, एक रोज किताब से फूल मिला। बिल्कुल मुझ जैसी हालत में। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच गाइस। थैंक यू।